हेलो हाय नमस्कार प्रिय दर्शक बंधु आपण मान सामने खोर्धा रोड बलांगीर रेलपथर आउ एक दृश्य फ्रेश एपिसोड। बण पहाड़ घेरा ए दसपल्ला जंगल किछि अंश भितर पृतंग नईकूल टकरा गाँ पाखरे आसतु आजिकार ये फ्रेश वीडियो रे आपण मान मुझे किछि ताजा तथ्य ताजा दृश्य। तेबे वीडियो रे आगकू जीवा पूर्वर आपण मान अनुरोध आपण मैंने आपण मानकर यूट्यूब चैनल आरवी ब्लॉग को लाइक करिवे, सब्सक्राइब करिवे, सांग मान शेयर करिवे एवं कमेंट बॉक्स रे निश्चित भाव में किसी सुचिंतित मतामत देवे निश्चित भाव में। आ देखो दर्शक बंधु ये हूँ पृतंग नई आ लोकेशन टी हूँ टाकरा गाँ पाखरे माटी काम संपूर्ण भाव सरीगला परे जो रेलवे ट्रैक जीव तार उभय पार्श्व आमर घास पैचिंग काम पूरा संपूर्ण भाव सरी जाइए। ये देखु पृतंग नई आ देखु एठारे इलेक्ट्रिक टावर गुड़ाक पोता सरी। आशा ठारू आमर आहरी अधिका क्षिप्र गति काम चलती खोर्धा रोड बलांगीर रेलपथर निर्माण कार्य। मु जो स्थान भिडटी नौची से स्थान दसपल्लार दूरता प्राय 15 किलोमीटर हम। आ देखु ये जगार किसी स्थान आमर स्लीपर ट्रैक काम भी सरी जाइए संपूर्ण भाव में। आठू प्राय पाखापाखि 1.5 किलोमीटर 2 किलोमीटर पर पृतंग नई रे ब्रिज काम बहुत आगको जाइए भितर। यार विपरीत पार्श्व ठीक विपरीत पार्श्व माने बाणीगोसा पटकू आठू अल्प दूर बुगुड़ा कॉलोनी रेलवे स्टेशन सेठाकार कार्य चलछि। दसपल्ला पटू वर्तमान सुधा आम जदि हिसाब करवा अनेक जगार मेटाल काम सरिकी आमर ट्रैक लाइन स्लीपर ट्रैक लाइन काम भी सरी जाइए अनेक स्थान रे। किंतु दसपल्ला रेलवे स्टेशन रु वर्तमान भी फास्ट टनल जोटा अच्छी बाट फिटिनी एपटे देखु टुवर्ड्स बौद्ध आम बाणीगोसा बुगुड़ा कॉलोनी रेलवे स्टेशन एठू अल्प बाट। नेक्स्ट टाइम बोधे मासे 1.5 मास पर वीडियो उत्तोलन करने समय काम प्राय सरी जाइए ऑलमोस्ट।
ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର ଖୋର୍ଦ୍ଧା ରୋଡ଼ ବଲାଙ୍ଗୀର ରେଳପଥ ସହ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ରୋଡ଼ ବଲାଙ୍ଗୀର 57 ନମ୍ବର ଜାତୀୟ ରାଜପଥ ପ୍ରାୟ ସମାନ୍ତରାଳ ଭାବରେ ପ୍ରାୟ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜାଗାରେ ପାଖାପାଖି ଦୁଇଟା ଯାକ ଯାଇଛନ୍ତି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଯେତେବେଳେ ବି এই ରୁଟ୍ରେ ଯାତ୍ରା କରିବେ ବସ୍ରେ ଯାତ୍ରା କରିବା ସମୟରେ ଟ୍ରେନ୍କୁ ଦେଖିପାରିବେ ଏବଂ ଟ୍ରେନ୍ରେ ଯାତ୍ରା କରିବା ସମୟରେ এই 57 ନମ୍ବର ଜାତୀୟ ରାଜପଥ ମଧ୍ୟ ଦୃଶ୍ୟମାନ ହେବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ କମ୍ପାନୀର ତାର ସାଇଟ୍ ଅଛି। ଆଉ ଏଠି ମୃତଙ୍ଗ ନଈ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଏଠାରେ ଯେଉଁ ପ୍ରସ୍ତାବ ରହିଛି ଏକ ଜଳସେଚନ ପ୍ରକଳ୍ପ ମୃତଙ୍ଗ ନଈରେ ହେବ। ଅନେକ ଅଞ୍ଚଳ ଜଳପ୍ଲାବିତ ହେବ। ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା 57 ନମ୍ବର ଜାତୀୟ ରାଜପଥର ମଧ୍ୟ ଉଭୟ ପାର୍ଶ୍ୱରେ ସ୍ଲିପର ଗୁଡ଼ାକ ରଖାଯାଇଛି। ଏହି ସ୍ଥାନମାନଙ୍କରେ ଯେଉଁଟାକି ଆଗାମୀ ଦିନରେ ବ୍ୟବହୃତ ହେବ। ଭିଡ଼ିଓଟି ଶେଷ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ ଆପଣମାନଙ୍କର ଏଇ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ RV ବ୍ଲଗ୍କୁ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ, ଆଉ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହ ସେୟାର କରିବେ ଏବଂ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଜଣାନ୍ତୁ କେଉଁ ସ୍ଥାନର କାମ ଆପଣମାନେ ଦେଖିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ଧନ୍ୟବାଦ।